मध्य प्रदेश और राजस्थान में बच्चों की मौत की हालिया घटनाओं के बाद जिनका संबंध कॉन्टेमिनेटेड कफ सिरप से बताया जा रहा है, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को बच्चों के लिए कफ सिरप के रैशनल यूज की सलाह दी है। जांच में पता चला कि प्रभावित बच्चों ने कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप का सेवन किया था, जिसमें डाई एथाइल ग्लाइकोल की मात्रा परमिजिबल लिमिट से अधिक पाई गई। यह टॉक्सिक सब्सटेंस शरीर में जाकर किडनी को गंभीर नुकसान पहुंचाता है और एक्यूट किडनी फेल्योर का कारण बन सकता है। थोड़ी सी मात्रा भी नेफ्रोटॉक्सिसिटी, मेटाबॉलिक एसिडोसिस और मल्टी ऑर्गन डैमेज पैदा कर सकती है। WHO ने पहले भी बच्चों में ऐसे मामलों पर चेतावनी दी थी, क्योंकि बच्चों की किडनीज अधिक संवेदनशील होती हैं। अतः जरूरी है कि हम सावधानी बरतें और केवल सेफ व टेस्टेड मेडिसिन का ही उपयोग करें। आप हमें कमेंट में बताइए कि किडनी की कार्यात्मक इकाई क्या है।